We have already discussed two stanzas of this poem, The Good Morrow by John Donne. As I have told you about the poem, The Good Morrow, express Donne's desire to pass on spiritual love from physical love. This time, prior to the meeting with the beloved has been a sheer wastage. Now, John Donne wishes to bid goodbye to all his trivial love affairs. Their world of mutual love is the only true world. The imaginary is varied. In this poem, from mythology, from routine life, from geography, and from scholasticism, the poem presents a blend of passion and intellect. The method is argumentative. So, as well, all these disparate elements fuse to produce an artistic whole. So now we will see this third stanza. My face is thine eye. मेरा चेहरा आपकी आंखें देख सकती हैं. मीन्स माई फेस, मेरा चेहरा तुम्हारी आंखों में है. You can see my face. And thine in my appears. और तुम्हारा चेहरा मेरी आंखों में है. Means my face is reflected in your eyes. And your face is reflected in my eyes. Our faces reveal that our hearts are true and innocent. And true plain hearts. Our hearts are plain, vacant. There is no suspicious. There is no any other affair in our hearts. Do in the faces rest. So, in our eyes, our faces reveal that our hearts are true and innocence. हमारे दिल की शांति चेहरे पर झलकती है. Where can we find two better hemispheres? हम प्रेम संसार के दो खंड हैं. We are the two hemispheres of world. दो क्षितिज हैं. And we jointly make whole world. Without sharp north, without decline west, हमारा ऐसा हेमिस्फेयर जहाँ ना तो शार्प नॉर्थ है, और शार्प नॉर्थ इसलिए कहा है यहाँ पर कि हिमालय की चोटी नॉर्थ में है, और ना ही डिक्लाइन वेस्ट में सूरज डिक्लाइन होता है. तो हमारी दुनिया में भौतिकी विश्व की तरह पतन, डिक्लाइन, ठंडापन एवं अस्त कुछ भी नहीं है. वी डोंट हैव द शॉर्ट कमिंग्स ऑफ फिजिकल वर्ड्स. ये जो फिजिकल वर्ल्ड है इसमें बहुत सारी शॉर्ट कमिंग्स हैं, बहुत सारी कमियां हैं. लेकिन पोइट वांट टू से दैट आवर हेमिस्फेयर्स डोंट हैव द शार्प नॉर्थ विद इट्स बिटर कोल्ड. बहुत कवर्ड रहता है स्नो से हिमालय. एंड एज वेल it doesn't have the decline of the west. Whatever dies was not mixed equally.
वही चीज़ जो डाई होती है, नष्ट होती है, जिसमें तत्वों का सम्मिश्रण ना हो। वट एवर डाइज, जो चीज़ खत्म होती है, कौन सी चीज़ खत्म होती है, नष्ट होती है, वॉज नॉट मिक्सड इक्वली, जिसमें तत्वों का सम्मिश्रण ना हो। मीन्स इट anything dies, if anything dies, its constituents have not a proper appropriateness, but if our two loves be one, but our love is a mixture of equal elements, जहाँ इक्वल एलिमेंट्स नहीं होते हैं वो चीज़ें ख़त्म होती हैं, लेकिन आर दाऊ एंड आई लव शो अलाइक, हम दोनों का जो सम्मिश्रण है प्यार का वो इक्वल है। जितना आप मुझे प्यार करती हैं उतना मैं ही आपको प्यार करता हूँ। सो इट विल लाइव, ये कभी नष्ट नहीं होगा। लव सो अलाइक, हम दोनों का प्यार एक समान है। दैट नन सो स्लैकन, कोई भी इसको स्लैकन नहीं कर सकता, मिटा नहीं सकता। हमारा प्यार कभी मिटेगा नहीं। वी शैल नॉट कम टू एन एंड, आवर लव विल नॉट बी सब्जेक्ट टू ऑल्ट्रेशन, नन कैन डाई, क्योंकि हमारा प्यार बराबर का है, वो कभी भी कम नहीं होगा। सो इन दिस वे यू हैव सीन दिस पोएम गुड मारो बाय जॉन डॉन। बहुत ही अच्छी कविता है जिसमें कि स्पिरिचुअल लव, फिजिकल लव से स्पिरिचुअल लव की तरफ कवि ने अपने थॉट्स एक्सप्रेस किए हैं कि स्पिरिचुअल लव विल नेवर डाई। फिजिकल लव टाइम के साथ साथ ख़त्म हो जाता है, लेकिन इनर लव, inner beauty, spiritual love will never die. So thank you. Try to understand this poem with the heart.